किसी के पैसे पड़े हुए मिल जाए बंदा कहे तो मेरे हो गए कोई भूल जाए सामने वाला तो इधर देने के लिए कोई तैयार नहीं होता कर्ज़ा लेने के वक्त और स्टाइल होता है कर्जा लौटाते वक्त और स्टाइल होता है हैं अरे भाई फिक्र ही ना करो तुम्हारे कर घर जाकर दे जाऊंगा घर आकर दे जाऊंगा तो अलग बात है वो आपके घर के चक्कर लगाता है उसका जवाब ही नहीं मिलता फ़ोन ही नहीं उठता है ठीक है ये आप दुनिया में तो किसी के साथ कर सकते हो मगर क्यामत के दिन तो जवाब देना पड़ेगा ना जिंदगी में कभी एक उसूल बना लें आपकी तरफ किसी का एक रुपया आना नहीं चाहिए ये रह गया ना तो हम जवाब नहीं दे सकेंगे सैदी आला हजरत इमाम सुन्नत फरमाते हैं जो किसी के तीन पैसे जान बूझ कर दबा ले उसे कयामत के दिन सात सौ मकबूल बाजमात नमाजें देनी पड़ जाएंगी तीन पैसे के बदले जो हजार रुपए दो हजार रुपए दस हजार रुपए एक लाख रुपए दबा के बैठा हुआ है जमीन पर कब्जा करके बैठा हुआ उसका बनेगा क्या हम समझते हैं मैं बड़ा तुर्रम खान हूं मेरा कोई बिगाड़ नहीं सकता अरे भाई आपको पता ही नहीं है देखें मैं आपको जो बात कहने जा रहा हूं ना वो बहुत बड़ी मेरी जिंदगी का निचोड़ है और मैंने ये बातें बड़े बड़े लोगों से भी सुनी है जो मुझसे भी बड़ी उम्र के हैं शायद आपको अभी ना समझ आए लेकिन जो पचास से ऊपर के वो मेरी बात की तइद करेंगे आप एक बात नोट कर ले लिख ले कहीं जिसने जिसके पैसे खाए ना वो कभी जिंदगी में कामयाब आपको नजर नहीं आएगा पैसे खाने वाला आपको छुपता हुआ आपको डरता हुआ आपको तबाह होता हुआ नजर आएगा और जिसके किसी ने पैसे खाए ना अल्लाह ने उसको उससे ज़्यादा फिर लौटा दिए ये उसूल है थोड़े दिन लगते हैं जिसको जिसके ऊपर जुल्म हुआ है ना अल्लाह उसे खड़ा कर देता है और खाने वाला बर्बाद ही रहता है अच्छा दुनिया में तो बर्बाद रहा अब आखिरत में महिला उसने बर्बादी उठानी क्योंकि उसने उसका बदला देना है तो कभी जिंदगी में बंदा किसी के पैसे किसी का हक लेकर कामयाब हो ही नहीं सकते है। तो थोड़े, थोड़े दिनों की चांदी होती है उसके बाद हमने उसका डाउनफॉल ही देखा है उसका तबाह बर्बाद ही होते देखा है तो एक बात याद रखें कभी किसी का हक मेरी तरफ नहीं आना चाहिए वो उसको पूरा पूरा लौटाए वो भूल गया फिर भी लौटाएं माफी भी मांगे कि यार लेट हो गया भाई माजरत और फिर क्या फरमा वादे पूरे करें हमारे यहाँ तो भाई तकिया कलाम हो गया तो उसी फिक्र ही नहीं करो बस कल कर देता हूँ परसों कर देता हूँ बस आप आ जाओ जुम्मे वाले दिन अच्छा ये बोलते हुए भी पक्का इरादा होता है कि होना वना नहीं गोली ही देनी पता अजीब अजीब नाम रखे हुए हमने है वो एक मुहावरा मशहूर कर दिया वो वादा ही किया जो वफ़ा हो जाए माद अल्लाह अरे वादा होता ही वफ़ा करने के लिए बस मैं कल पहुंच रहा हूँ फिक्र ही नहीं करो तुम्हारे घर आ रहा हूँ अरे बस परसों हो गया काम नहीं अब तो कुछ लोग ऐसे हैं जो जितनी कस्में खाले यकीन भी नहीं आता है मेरा तो मेरा भी एक जुमला मशहूर हो गया लोग कहते हैं ना फिक्र ना करो मैंने कहा कर, जो कहता फिक्र ना करो उसकी ज़्यादा फिक्र करो हाँ वो हर बात में कहता फिक्र ही ना करें हो गया काम आप अरे आप टेंशन ही ना लें जो ये कहता है टेंशन ना लो उसकी ज़्यादा टेंशन लेनी पड़ती है क्योंकि ये इसका तकिया कलाम है ना करें ऐसा आप अच्छा फिर ऐसा बंदा जो है ना यू समझिए आहिस्ता आहिस्ता दोस्त खो देता है एतमाद खो देता है आप ऐसे बन जाओ क्या आप कहो ना आपका काम हो जाएगा सामने वाले को पता इसकी बात पत्थर की लकीर है वो आप पर एतम करेगा यार इसने आज तक जब जो बोला है ना वो टाइम पे किया है हम समझते हैं कि यार गोली दे के हमारी गाड़ी चल रही आगे नहीं चलेगी आहिस्ता आहिस्ता आप देखे ना दुकानदार कौन सा चलता है आप मोहल्ले में सौदा किससे लेते हैं आप बाज दुकानदार ऐसे जो महंगा सौदा देते हैं आप जाके उससे ले लेते हैं कि यार ये सच्चा देता है वो सस्ता तो देता है मगर मिलावट करता है तो मिलावट वाले का कारोबार आगे जाके बद ही होता है और अच्छी क्वालिटी का महंगा भी लोग खरीदते हैं बिल्कुल ऐसे ही बंदा वही चलेगा तो अब आप, आप अपनी ऑर्गेनाइजेशन में अपने इदारे में अपने जॉब में भी आगे जब ही बढ़ेंगे जब आप सच्चे होंगे आपका एच कहेगा यार जब बोलते देखो झूठ बोलता है जब देखो कोई बहाना करता है आहिस्ता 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 आप डाउन फिर आप पता है क्या कहेंगे पता नहीं मुझे क्यों पीछे करते हैं मुझे आगे नहीं बढ़ाते मेरी तनख्वाह नहीं बढ़ाते मेरा ग्रेड नहीं बढ़ाते भाई आपकी बातें समझ नहीं आती आप हर वक्त कोई नई कहानी सुना रहे होते हो सच्चे रहो ना अच्छा कहानियाँ पता ही कौन सुनाता है एक बार एक बात और ज़िंदगी में याद रखें हमेशा कहानियाँ वो सुनाएगा जिसको कहानी संभालनी होती है झूठे को कहानी संभालनी होती है ना मिसाल के तौर पर आपसे किसी ने पूछ लिया भाई आप दो दिन क्यों नहीं वो दादी का इंतकाल हो गया था अब आपको सारी ज़िंदगी याद रखना है कि मैंने अपने चैनल में दादी मार दी है अब दो तीन महीने बाद आपने कहा दादी बीमार थी तो एच ओ डी का तीन महीने पहले तो इंतकाल हुआ था बीमार कैसे हो गई तो परेशान जो झूठा होगा ना वो हमेशा परेशान रहेगा अच्छा किसी ने पूछा कहाँ रहते हो अच्छा जरा भरम भी मारना तो अब लियारी बोलूंगा तो नहीं मैं तो जमशेद रोड पर रहता हूँ या मैं भादूराबाद रहता हूँ अब सारी जिंदगी उस दोस्त के साथ याद रखना मैं लियारी में नहीं रहता इसके सामने रह रहा हूँ उसको याद सच्चे को टेंशन ही कोई नहीं है उसको नींद से उठा के पूछो कहाँ रहते हो जहाँ रहता है वो बता देगा कहाँ रहता हूँ है क्या करते हो तो ये